नमस्कार भाई साहब। नमस्कार। भाई साहब, हमने आपके वीडियोस में कैनन कंपनी का जो डबल बैरल का एयर गन देखा था, वो एयर गन दिखाओ हमारे बिल्कुल को। बिल्कुल, मैं आपको अभी लाके दिखाता हूँ। चलिए, अच्छा, ये एयर गन रहने ये वाला है। एयर गन है। इसके फीचर्स मैं बता देता हूँ। इसकी जो लेंथ है दोस्त, वो रहने वाली है 4 फीट। अच्छा, इसकी लंबाई 4 फीट। बराबर है, 4 फीट रहने वाली है। ये डबल लाने में रहने वाली। इसके अलग अलग कलर भी मिल जाएंगे अच्छा, आपको। कलर इसके अंदर ब्राउन वगैरह मिल ब्राउन जाएंगे। वगैरह अलग ये अलग ब्लैक कलर में। ये ब्लैक कलर में। अच्छा, और इसके प्रेशर वगैरह क्या है, रेंज क्या है इसकी? इसकी रेंज है वो 1800 फीट रहने वाली है। और इसके अंदर 1.77 का पैलेट डलता अच्छा, है। जो गवर्नमेंट की तरह से अलाउ होते हैं वो वाले बिल्कुल, लगते हैं। सब- इसमें सब लाइसेंस की अलग। जरूरत होती है क्या? नहीं नहीं नहीं, इसमें कोई लाइसेंस की जरूरत नहीं होती है। ये सब गवर्नमेंट की तरफ से अलाउड है। उस हिसाब अलाउड से है। इसका बनाया हुआ प्रेशर चेक करवा दो भैया। है। यस यस, ये इसका खाली का प्रेशर आप देखिए इसका। वाह, शानदार प्रेशर है। ये इसका खाली का तो इसको खरीदने के लिए क्या करना पड़ेगा? खरीदने के लिए हमारे वीडियो के ऊपर स्क्रीन में दिए गए नंबर हैं, उसमें उसके ऊपर आप कॉल या मैसेज करके भी मंगा सकते हैं। नहीं तो आपको हमारी जो शॉप है वो जैसलमेर डिस्ट्रिक्ट के अंदर रामदेवरा में पड़ती है, जो कि जिसका एड्रेस है वो अपने पुलिस चौकी के जस्ट सामने जय भवानी हस्तकला उद्योग से अपना शॉप पड़ता है। वहाँ से भी आप यहाँ आके भी ले सकते हैं। ओके।